एम्प्टी टॉयज कार, वेरी नाइस। ये देखो एम्प्टी टॉयज राइडर बाइक, वेरी नाइस। इसको भी यहाँ से उठाएंगे। इन सबको हम आज दाबने वाले हैं। यहीं पे एक गड्ढा खोदते हैं। चलो यहाँ से एक गड्ढा खोदते हैं। इस गड्ढे के अंदर इनको दबाएंगे। हम यहाँ पे एम्प्टी टॉयज कार को दबा देते हैं। इसके ऊपर हम यहाँ पे मिट्टी डाल देते हैं। ये देखो हमने इसको मिट्टी डाल दिया और ये यहाँ पे बंद हो गई। अमेजिंग। ये देखो इसका हमने पुल बना दिया यहाँ पे। अब यहाँ से लाते हैं हम यहाँ पर राइडर बाइक को, रेड वाली को। अब चला के देखते हैं इसके ऊपर कोई हैन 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 पीप पीप पीप। चलो अब इसका भी नंबर आ गया। इसको भी दाबते हैं यहाँ पे। ये खोद देते हैं हम छोटा सा यहाँ पे। इसको भी दाब देते हैं यहाँ से। ये देखो ये भी हमने दाब दिया। नाइस। अब इधर एक और राइडर बाइक है। इसको ऊपर को चलाते हैं। हैन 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 हैन। इसको यहाँ पे डाल देते हैं और इसको भी दाब देते हैं। नाइस। ये भी दब गया। और इधर देखो कितने सारे जानवर। ये देखो जंगली जानवर। ये क्या है? अरे ये तो हिरन है। हैन हैन हैन। हिरन को देखो कैसे चल रही है। चलो हिरन को भी दाबते हैं। हमने गड्ढा खोद दिया है हिरन के नाम का और इसको भी दाब देते हैं। अमेजिंग। ये देखो हिरन को दाब दिया बेचारी को। नाइस। चलो अभी आप बताना कहाँ पर कौन सा दबा है। इनको बाद में निकालेंगे। नाइस। ये देखो इधर कितने सारे ये खड़े हुए हैं स्पाइडरमैन। ये सिक्योरिटी गार्ड है हमारे। चलो इनको लाते हैं यहाँ से और इनको भी आज हम यहाँ पर गाड़ देंगे। स्पाइडरमैन को देखो कैसे ये पूरा ठाड में है। चलो इससे गड्ढा खुदवाते हैं यहाँ से और इसको यहीं पे दाब देंगे। नाइस। ये देखो गड्ढा कैसे खोद रहा है। और ये देखो अपने पैरों से। इसके अंदर बहुत ताकत है, जान है। इसने गड्ढा खोद दिया पूरा का पूरा। ये देखो कैसे खोद दिया। इसके अंदर यहाँ पे इसको पड़ा देते हैं। चलो पड़ जाओ और यहाँ पे इसको दाब देते हैं। नाइस। ये भी दाब दिया हमने। अब यहाँ से हम क्या करते हैं, उधर देखो कितने सारे मिनी टॉयज पड़े हुए हैं। ये देखो क्रेन। चलो क्रेन को लाते हैं। हैन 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 हैन। एक मिट्टी डाल देते हैं इसके ऊपर। ये थोड़ा सा चमक रहा है। चलो मिट्टी डाल दी। एक सार करते हैं। हैन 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 हैन। इसके ऊपर भी डाल देते हैं। हैन हैन। चलो इसको तो यहीं पे रख देते हैं। अब यहाँ पर गाय लाते हैं और गाय को भी यहाँ पे दाब देते हैं। हैन हैन। चलो हम पहले यहाँ पर एक क्रेन लाते हैं और क्रेन से खुदवाते हैं। अब क्रेन सारा काम करेगी और क्रेन से हम खुदवाएंगे। इन जानवरों को हम क्रेन से दाबेंगे। क्रेन से खोद के मिट्टी खोदेंगे। चलो हैन हैन। देखो क्रेन कैसे खोद रही है। हैन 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 हैन। ये मिट्टी एक्स्ट्रा हो रही है। डंपर लाते हैं। डंपर के अंदर इसको भर के ले जाएंगे मिट्टी को। चलो हम डंपर के अंदर भरवा देंगे जेसीबी से। हैन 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 हैन। ये देखो कैसे भर दिए। चलो यहाँ से और साफ करते हैं और गाय को दबा देते हैं। नाइस। ये देखो चलो डंपर को इसको लेके चलते हैं और ये मिट्टी डाल के आते हैं यहाँ पे इस गड्ढे के अंदर। चलो हमने डाल दिया। अब डंपर को वापस से लाते हैं। हैन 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 हैन। चलो यहाँ से और मिट्टी खोदते हैं। यहाँ पर हमें क्या दाबना है, ये जंगली जानवर डालना है। हम इसको डालेंगे। इसके लिए मिट्टी खोदते हैं यहाँ से। हैन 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 हैन। ये देखो डंपर के अंदर हमने भर दिया है। हैन हैन हैन। मिट्टी काफी खुद गया है। डंपर के अंदर भी हमने भर दिया है। थोड़ा सा और खोदते हैं हाथों से। ये अच्छे से काम नहीं कर रहा है। चलो इसको भी दाब देते हैं। यहाँ पे दाब दिया। अब इसके ऊपर ही डाल देते हैं ये वाली मिट्टी भी। चलो चलो हैन हैन। ये डाल दिया हमने। चलो नाइस। ये देखो कैसे हमने दाब दिया इसके ऊपर। ये सारे दब गए यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या है, अरे ये देखो जेड फॉर ज़ेब्रा वाइट। नाइस। लाइक कर दो इसके नाम पे। चलो इसका भी गड्ढा खोदते हैं और इसको भी दाबते हैं यहाँ पे। हैन हैन। अरे यहाँ पे तो हमने स्पाइडरमैन डालना था। देखो स्पाइडरमैन दाब रखा है हमने यहाँ पे। ये देखो इसका मुंह चमक रहा है। यहाँ पे इसको तो बंद कर देते हैं। थोड़ा पीछे आते हैं और यहाँ पर गड्ढा खोदते हैं। यहाँ पर दाबते हैं हम इसको। हैन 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 हैन। चलो ज़ेब्रा को डाल देते हैं यहाँ पे। दब गया घोड़ा बेचारा। अरे देखो कैसे देख रहा है। लाइक कर दो इसके नाम पे। बेचारे को दाब दिया हमने यहाँ पे। स्पाइडरमैन देखो कैसे देख रहा है यहाँ पे। चलो इसका मुंह देखने देते हैं। ठीक है ना। इसको भी दाब देते हैं। और यहाँ पर देखो, अरे ये देखो टाइगर। वेरी नाइस। जंगल का राजा टाइगर। नाइस। देखो चलो इसको भी दाब देते हैं हम यहाँ पर। इसके लिए तो बहुत लंबा गड्ढा खोदना पड़ेगा और इसके लिए हम एक सार करेंगे सारी मिट्टी को। हमने एक और क्रेन मंगा ली है। यहाँ पे देखो एक और क्रेन आ गई है रास्ता साफ करने वाली।
इसको साइड में रखते हैं, पहले गड्ढा खोदते हैं, एक सार करेंगे, उसके बाद इस टाइगर को दाबेंगे। चलो खोदते हैं ये देखो टाइगर के लिए कितना बड़ा गड्ढा खोदने जा रहा है। ये देखो टाइगर के लिए कितना बड़ा गड्ढा खोद दिया है हमने। टाइगर को यहाँ पे दाबते हैं। चलो टाइगर यहाँ पे सो जाओ। टाइगर के ऊपर मिट्टी डालते हैं। चलो डाल देते हैं। ये देखो टाइगर के ऊपर मिट्टी हमने डाल दिया है। अब हमने एक सार की जो मशीन ला रखी है, इसको चला के देखते हैं। इसको ये देखो इसको एक सार कर देगी। चलो एक सार कर देते हैं। अरे इधर देखो ये क्रेन भी रखा हुआ है हमारा, इसको अच्छे से एक सार कर देगा। ये देखो एक सार कर देगा, इसने पुल बना दिया यहाँ से। चलो इसको टाइगर के ऊपर ही रख देते हैं। नाइस, लाइक कर दो। ये देखो एम्प्टी बस, एम्प्टी टॉयज बस, नाइस। ये देखो कैसे, अरे ये तो चल ही नहीं रहा है मिट्टी के अंदर, इसको क्या करेंगे। चलो इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। ये देखो मिनी हेलीकॉप्टर, वेरी नाइस। इसको उड़ा के देखते हैं। फुर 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 फुर। ये देखो क्रैश हो गया पूरा।